गुड मॉर्निंग बच्चों। वाह वेरी नाइस। इधर देखो बच्चों, क्या है ये तो बहुत ही बढ़िया बेबी है। वाह बेबी, तुम क्यों रो रही हो? बच्चों सबसे पहले इसका आवाज़ सुनो बच्चों आप लोग। वाह वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो बेबी तुम यहाँ पे साइड हो, यहाँ पे इधर। ओ माय गॉड, ओ नो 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 नो, इधर क्या हुआ? ये जेसीबी देखो कितना अच्छा जेसीबी है बेबी। वाह इधर देखो बेबी, कितना अच्छा जेसीबी है। वाह इधर देखो, बहुत बढ़िया जेसीबी, बहुत बढ़िया। इधर बक्का एकला है बच्चों। इधर देखो दोस्तों, वाह वेरी नाइस दोस्तों। वाह इधर देखो दोस्तों, कितना अच्छा जेसीबी है दोस्तों। इधर देखो, वाह वेरी नाइस वेरी नाइस। चलो इसको इस तरह उठा देते हैं दोस्तों। अब इस तरह इसको कर देते हैं। वाह वेरी नाइस। चलो यहाँ तुम साइड हो, जहाँ पे जाके जेसीबी तुम रुक जाओ यहाँ पे जाके। वाह वेरी नाइस, बहुत बढ़िया जेसीबी। अब इधर से आने वाला है राजा वाला जीप। ओ नो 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 नो, इधर क्या हो गया? ओ नो, वाह ओके ओके ओके। वाह इधर देखो दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। वाह इधर देखो, ये राजा है, इस तरह झूलेगा। वाह ओ नो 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 नो। वाह इस तरह यहीं पे बिठा देते हैं दोस्तों। ओहो दोस्तों, कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। वाह देखो दोस्तों, कितना सारे खिलौने यहाँ पे हैं दोस्तों। वाह वेरी नाइस वेरी नाइस। इधर देखो दोस्तों, इधर बहुत बढ़िया बड़े खिलौने हैं दोस्तों। देखो इधर देखो दोस्तों, बहुत बढ़िया अच्छा वाला खिलौना है। वाह वेरी नाइस। चलो तुम साइड हो जाओ, यहाँ पे राजा वाला गाड़ी। चलो साइड हो जाओ। वाह साइड हो जाओ, अब यहाँ पे आने वाला है दोस्तों। इधर देखो दोस्तों, ये है मिलिट्री जीप। वाह बहुत ही बढ़िया। वाह देखो इधर मोटू पतलू कार है। वाह बहुत ही बढ़िया, कितना अच्छा लग रहा है। वाह कितने सारी गाड़ियाँ यहाँ पे है दोस्तों। इधर देखो, इधर है राजा वाला गाड़ी, इधर है जेसीबी, इधर है बेबी, इधर है मोटू पतलू कार। वाह अब इधर है दोस्तों, देखो इधर डबल वाला जेसीबी है, दो जेसीबी है। वाह दोस्तों बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छा है दोस्तों। दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों। वाह वेरी नाइस दोस्तों। इधर देखो दोस्तों, वाह वेरी नाइस। चलो सारी गाड़ियों को भी हम लाइन बाय लाइन यहाँ पे लगाते हैं। इस तरह देखो बच्चों, कुछ इस प्रकार का, कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। इस तरह देखो, इस बेबी को इसके ऊपर में रख देते हैं हम। बाय बच्चों।